Thank you. Where's Aditi? Thank you so much, everybody here. This. So, in order of seniority, it's happening. Dilip Dahil. Dilip Dahil. Dilip Dahil, Aditi, Richa, Rahul Bhatt, Saurabh is not here, Vipin Sharma is not here. And now over to you and the questions. Sir. Here are the actors. Good afternoon once again, everyone. And that was a fabulous trailer launch. What do you think? Can we have a huge round of applause? Thank you. Rahul, I would like to ask you something. How difficult was it when it came to portraying the essay of a reverse character of Dev? अरे यार ये क्या ना कि एक्चुअली ये अच्छा सवाल है क्योंकि इसका जो जवाब होता है ना वो हमेशा एक्टर अपनी तारीफ करता है इसके जवाब में वो बोलता है बहुत डिफिकल्ट था गुफा में चला गया 10-15 साल वो किया ऐसा कुछ नहीं है डिफिकल्ट हर कैरेक्टर होता है और मैं तो यही कहूँगा कि 23 मार्च लगेगी तो समझ आ जाएगा कि मैंने इसको कैसे निभाया थैंक यू सो मच राहुल Richa, I would like to ask you now, looking at your character, I felt you look like somebody who has the right to prove that the wrong is right. So, what did you do? What were your preparations when you were working on this character? This is actually a really fresh take on Paro. All the women in the film are quite empowered in a true sense. They have agency. So, in this, I think this is a very feminist take Paro and the women in the film in general, which is as expected from a Sudhir Mishra film. So the preparation I had to do was basically look, watch all the other Paros across the ages and then not do what they have done and create something fresh, create something of my own, of a woman in love, but at the same time, somebody who conducts herself with a lot of dignity and uses power to settle scores eventually. So is very flawed. Lovely. Nice. Thank you so much. Aditi, we've seen you portray so many characters over time. And your character in this movie looks like you're very sensuous. At the same time, you're someone who's a narrator, who's a mystery girl. Would you like to comment a little on that? I think a mystery should be left a mystery. So when the film releases, I think you'll know more about Chandni. But I found her very interesting to play. I think Sudhir sir also puts me in these crazy situations where I actually, on the first day of shoot, I went up to him and said, I have no idea who I am and how I'm going to play her. But that's the thing with Sudhir sir. He always has put me, like, even when he cast me in Ye Saali Zindagi, I didn't imagine that I could do it. And even in this, he gave me a part that was just, like, so alien to me, but it was so much fun to do because layer by layer by layer, it sort of gets into your system and then it's almost like you play it with relish almost. And I think for the first time, we have Chandni, Chandramukhi, who from whose eyes the story is told. So there are many, many sort of interesting, I think that there's a lot of insight that you get from her. She's the outsider and this is the whole world of politics. And girl in love, but a girl who also has purpose. So I think it was really amazing to do. And with Sudhir sir as the director, I'm a director's actor, so I completely followed what he said. So yeah, you'll see the mystery unfold soon. Everybody asks in Devdas, who's Chunnilal? Well, there's no exact Chunnilal, but anybody approximates to him, then there's Dilip Dahil. Thank you very much, Sudhir. First of all, I'd like to wish you all a very good afternoon and thank you so much for coming for the trailer launch of Das Dev. Had I known today that there were going to be so many distinguished directors of the film industry here, I'd have brought an audition tape along with me. However, I had the pleasure of actually directing them in the still photograph by telling them that their picture is going to be a big hit and a big success, and they all smiled. Well, I wish Das Dev all the success. It's been a pleasure to work with Sudhir and with this wonderful star cast of Rahul and Richa and Aditi and Saurav, of course, a dear friend. And once again, thank you all very much for coming here. My character, as he says in the film, is a dark character. This is a Sudhir Mishra film. So we're all gray and dark and in the shadows and stuff like that. But I think you'll really enjoy it. And I wish the film all the success. And thank you, Sudhir. And thank you, everybody, Sanjeev and Gaurav. Thanks a lot.
Now you could, the floor is open to questions, whatever. Hi, Madhvi. Suraj ji, aapke right mein, Alok, aap sun sakte hain to acha hai. On your right. सर सवाल ये है कि जब भी दास देव या देवदास का जिक्र होता है तो पारो चंद्रमुखी और देव बाबू होते हैं तो नाम तो कुछ वैसे ही है लेकिन जब प्लॉट की बात आई तो आपने किस तरीके से अपनी कहानी को अलग रखा थोड़ा उसके बारे में बताएं मैं थोड़ा सा एक बात कहूंगा कि अगर आप वो पुरानी देवदास देखना है तो मैं एक विरासत है हर चीज जो है और तो मैं एक्नॉलेज कर रहा हूं कि ये तीन जो पात्र हैं वो शरद बाबू के हैं मैंने नहीं ईजाद किया फिर जब लिखना शुरू किया तो कुछ शेक्सपियर सगड़ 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 चाचा जो हमारे हैं वो कुछ दिमाग में चले आए उन्होंने ऐसा कुछ खलबली मचाई कि कुछ कहानी कहीं और चली गई और फिर जब यूपी के पॉलिटिक्स के बीच में उसको डाला तो कुछ जो कैरेक्टर्स हैं उन्होंने अपने ही कुछ रूप ले लिया कुछ अपनी जर्नी उनकी एस्टैब्लिश होने लगी और मेरे हाथ से कंट्रोल चला गया तो फिर वो पारो जो है वो उस बड़ी कोठी पे के वो दरवाजे से बाहर निकल आई सेकेंड हाफ में वो चंद्रमुखी जो है वो कुछ और हो गई वो कौन है जो दिल्ली के कॉरिडोर्स में दिखती है जो फिक्सर है ऐसा कौन है जिसको सब जानते हैं लेकिन पहचानने से इनकार करते हैं कहते हैं मैं तो नहीं जानता इस चांदनी को लेकिन हर सियासत में सब लोग जानते हैं चांदनी जैसे लोगों को तो वो चांदनी है फिर अगर उसमें थोड़ा सा फ्लॉ भी हो वो जो ओरिजिनल देवदास में है कि उसको देव से इश्क है तो क्या होता है ये इंटरेस्टिंग है उसके पॉइंट ऑफ व्यू और देव जो है वो कहीं एक रिवर्स जर्नी है क्योंकि अगर देव जो है ओरिजिनल देवदास में उसकी जर्नी देव से दास की तरफ है यानी कि वो थोड़ा सा एक विक्टिम हो जाता है वो एडिक्शन अपनी लाचार सा हो जाता है आखिर में तो वो कुछ ये उलट गया या कुछ जो पहले वो एडिक्शन है वो देव का शुरू होता है अल्कोहल वगैरह तो है ही है लेकिन एक परिवार है एक डायनेस्टी है और एक एडिक्शन पावर से है जो सत्ता से एडिक्शन है वो सबसे बड़ा एडिक्शन है थोड़ा लीगल भी है खाम कहीं वो एक एडिक्शन ऐसा है जो लीगल भी है तो वो एडिक्शन से कैसे इमर्ज होता है या नहीं होता है ये एक मुख्य प्लॉट है फिल्म का तो ऐसा कुछ पता नहीं मैंने आपका जवाब ठीक से दिया कि नहीं दे दिया सर बस ऐसा कुछ है बिल्कुल दिया ऋचा पारो के किरदार के लिए आपने हामी भरी तो क्या कारण थे कि आप इस किरदार को करना चाह रही थी देखिए मैं कोशिश करती हूँ हमेशा कुछ अलग करने की और जब मुझे सामने से ही स्क्रिप्ट में कुछ नया और अनोखा और अलग मिलता है तो एज एन एक्टर आई बिकम वेरी ग्रीडी मुझे भूख लगती है उस कैरेक्टर के लिए इस कैरेक्टर में जो पारो का किरदार है जैसा कि मैंने कहा पहली जितनी पारो देवीज आपने देखी हैं उनसे इसमें यही फ़र्क है कि जब देव पारो के साथ क्लास खेलते हैं तो पारो बोलती है अब मैं तुझे दिखाती हूँ मतलब यही फ़र्क है दोनों में एंड एक ईगो जो लवर्स के बीच में अक्सर आ जाता है विच इज़ नॉट हेल्पफुल टू एनीबॉडी एक इसमें सत्ता जो है वो कॉन्टेक्स्ट में है यूपी की पॉलिटिक्स कॉन्टेक्स्ट में है तो एक पावर को समझना इनफैक्ट फिल्म में एक बहुत अच्छा सीन है जहाँ विपिन शर्मा का कैरेक्टर मुझे गाइड कर रहा है कि अभी कुछ हुआ है तो सहानुभूति तुम्हारे साथ होगी वगैरह वगैरह और वो चल के जब तक स्टेज पे पहुंचती है वो एक दूसरी लड़की बन जाती है तो आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि कितना एक प्रोग्रेसिव एक बहुत फेमिनिस्ट और एक आज की पारो कैसी है ये सुधीर सर ने लिखा है और मैंने कोशिश की है इसको करने की अदिति पहले भी आप ये साली जिंदगी में मिश्रा साहब के साथ काम कर चुकी हैं क्या प्रोसेस होता है इनका और उसमें खुद को कैसे ढालती हैं आप ये तो दूसरी फिल्म हो गई एक तरीके से तो बहुत एक्चुअली सिंपल है सिंपल नहीं है एक्चुअली व्हाटएवर तो मैं पहले तो सीन पढ़ती हूँ आने से पहले फिर मैं देखती हूँ अच्छा फिर ऑब्वियसली हम कुछ इमेजिन करते हैं कि ऐसे होगा वैसे होगा ऐसे वो स्टेज करेंगे फिर जब आप सेट पे आते हैं वो पूरा उसके सर के ऊपर होता है वो सीन कुछ और ही हो जाता है उस सीन को और यू कैन I mean, I can't even describe to you what Sudhir sir does. He puts you in such a new situation, और जहाँ पे आप सोच रहे हो कि आप, you know,
प्यार भरी नजरों से किसी की तरफ देख रहे होंगे. ही इज लाइक हिट हिम स्लैप हिम किक हिम. सो दिस इज व्हाट हैपेंस एंड इट्स रियली एक्साइटिंग बिकॉज whatever it then becomes instinctive and you're literally responding in a very sort of almost visceral manner aur bahut hi ek instinctive response hoti hai. And Sudhir sir ka mind bahut hi matlab unka bahut special mind hai, pata nahi bahut hi levels pe chalta hai, and to keep up with him is also a challenge, but it's really exciting because at one go he will give you 30 instructions. And you have to actually take those instructions और उसका एक आपको sense बना के अपना बना के आपको करना है. तो it's really it's a lot of fun, it's tough, but I completely give myself to the process. और मैं ऐसे ही काम करती हूँ. मैं नहीं मानती कि मुझे acting आती है, कुछ नहीं. मैं अपने director पर पूरा भरोसा करके पूरा trust करके I just sort of try and breathe life into their vision, which is what I try to do. Rahul, title role मिलना और इस ये रोल पहले भी इस तरीके का काफ़ी एक्टर्स कर चुके हैं, शाहरुख हों, दिलीप साहब अपने ज़माने में. कोई प्रेशर था, दबाव था कि दासदेव में देवदास बनना? बहुत ख़तरनाक प्रेशर था और मतलब एक गैस सिलेंडर मेरे दिमाग में फटने वाला था. लेकिन फिर ऐसा हुआ, फिर मैंने अपने आप को कहा यार ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, छोड़ो प्रेशर को, करते हैं काम. तो मैं निकल पड़ा. और एक चीज़ है कि इससे पहले मैंने एक फिल्म की थी अगली, उसमें अनुराग कश्यप से एक चीज़ सीखने को मिली थी मुझे, वो ये है कि एक्शन और कट के बीच में जो है ना बेटा ऑनेस्ट रहना, बस बाकी प्रेशर गया तेल लगाने. तो वो एक्शन और कट के बीच में जो एक्टर ऑनेस्ट हो जाता है, बस वही दुनिया है. मगर फिर जब मैंने सुधीर सर के साथ काम किया तो एक और चीज़ सीखने को मिली कि भाई ऑनेस्टी वॉनेस्ट तो ठीक ही है, वो तो होंगे, लेकिन ये सीन जैसे कि आपने कहा, बहुत बार ज़रूरी नहीं कि देवदास के कॉन्टेक्स्ट में, कई फिल्मों के कॉन्टेक्स्ट में भी इमोशंस कभी कभी सीन वैसे ही होते हैं, और वो कई बार बहुत सारे एक्टर्स कर चुके होते हैं, और कई बार वही सिचुएशंस बहुत सारी फिल्मों में होती हैं. तो सुधीर सर का ये कहना था कि भाई इसको हम कैसे नए तरीके से पेश करें, तो दैट इज़ वॉट आई लर्न फ्रॉम हिम. सो इट्स ऑल लर्निंग प्रोसेस माई ब्रदर, दैट्स ऑल इट इज़. ऋचा जी आपके सामने, अदिति जी, राहुल जी ठीक सामने. सबसे पहले तो हैप्पी वैलेंटाइन डे आप सभी को, सुधीर जी एंड दिलीप जी. भूल गया था मैं, भाई हैप्पी वैलेंटाइन डे. गिफ्ट मेकर्स और धरना करने वालों को भी. अच्छा, और ट्रेलर में हमने देखा इश्क, मोहब्बत, प्यार, शादी, ये सब की बातें हो रही हैं, और आज वैलेंटाइन डे भी है, तो इन सारी चीज़ों में कितना बिलीव करती हैं आप लोग? ऋचा जी आपसे जानना चाहेंगे. भाई तो मेरे पीछे पड़ा हुआ है, चार इवेंट हो गए, आज वैलेंटाइंस डे है. हाँ, आज फाइनली आ गया, तो आप बताइए कुछ कि कितना बिलीव करती है इन सारी चीज़ों में. मुझे लगता है जैसे लोग न्यू ईयर का या नई सरकार का या नए बजट का इंतज़ार करते हैं, वैसे तुम वैलेंटाइंस डे का इंतज़ार करते हो. इसमें मानने वाली कोई बात नहीं. आई थिंक वी डोंट नीड अ डे फॉर लव, हर रोज़ जश्न इश्क होना चाहिए. और हम लोग बहुत खुश हैं कि इसेंशली ये एक लव स्टोरी है, और हम ये ट्रेलर आज के ख़ास मौके पर आपके सामने लाए हैं. ग्रेट. अदिति जी आप कुछ कहना चाहेंगे? ओहो, अब मैं क्या बोलूँ. मेरे हिसाब से आई एक्चुअली बिलीव इन द सेम थिंग. आई थिंक दैट एवरी डे इज़ अ डे ऑफ लव. या एक दिन चुन के ये नहीं बोल सकते कि आज हम जिनसे भी प्यार करते हैं उनको हम बताएंगे कि टुडे आई लव यू द मोस्ट, ऐसे थोड़ी होता है. सो आई थिंक एवरी डे इज़ वैलेंटाइंस डे इफ यू चूज़ टू मेक इट. सो एंड आई सो या एंड आई एक्चुअली विश दैट फॉर एवरीबडी, फील अ लॉट मोर लव, सी अ लॉट मोर ब्यूटी एंड बी अ लॉट मोर हैप्पी. आई थिंक इट हेल्प्स जनरली इन द वर्ल्ड. जी राहुल जी आप कुछ कहना चाहते हैं, आपके दिमाग में कुछ चल रहा है? सब तो इन्होंने बोल दिया, अब एवरी डे इज वैलेंटाइंस डे. दीस क्वेश्चंस आर रियली. अच्छा आप यहाँ हैं तो भाई अच्छा है, मनाओ वैलेंटाइंस डे, इसमें बुरी बात क्या है? जी सुधीर जी आपसे जानना चाहेंगे, जैसा कि आलोक जी ने भी पूछा, क्योंकि हमने देखा था इससे पहले देवदास आ चुकी है, हमारे हिंदी सिनेमा की आइकॉनिक फिल्म है, और ये फिल्म है दासदेव. आपने भी कई बार बताया कि इसमें कुछ उल्टा सीधा हमें देखने को मिलेगा, तो जब आप इस तरह की फिल्में करते हैं. उल्टा सीधा तो यार कुछ उल्टा है, लेकिन उल्टा हाँ, सीधा है तो कुछ सीधा कभी हो नहीं सकता. अगर आप हिंदी बोलते तो उल्टा सीधा कुछ
मतलब महीने दूसरे निकलते हैं और उल्टा सिर्फ कहें तो कुछ हाँ। प्रेशर लेकर होता है क्योंकि एक फिल्म आई है जो कि आइकॉनिक फिल्म है, अप्रिशिएट किया लोगों ने, और अब आप ला रहे हैं दासदेव। मैं तो दासदेव देवदास बना ही नहीं रहा हूँ ना, मैं तो आपसे ओपनली कहता हूँ और सबसे आपके जरिए से ऑडियंस से कहता हूँ कि अगर आप देवदास देखने आ रहे हैं, देखिए अभी तक जो फिल्में बनी है वो देवदास ओरिजिनल शरद बाबू की अडेप्टेशन बनी। मैं शरद बाबू को अपना सगड़ चाचा मान के उनसे माफ़ी मांगता हूँ और मैं कुछ उलट रहा हूँ उसको, और उनके कुछ पात्रों के लेके मैंने अलग खेल किया। तो अगर आप शरद बाबू की देवदास देखना चाहें तो आप प्लीज़ ये फिल्म ना देखें क्योंकि आप बहुत नाराज़ हो जाएंगे मुझसे। ये मतलब बिल्कुल अलग है, मैं सिर्फ उस बात को लिख रहा हूँ वहाँ पर क्योंकि मैं मानना चाह रहा हूँ, सिर्फ एक एक्नॉलेज कर रहा हूँ इंस्पिरेशन। उसके आगे आप उसको अलग से देखिए, एक एडिक्शन जो पावर का है उसके बारे में है फिल्म, और उससे निकलता हुआ देव है, उससे निकलती हुई पारो है, और उससे निकलती हुई चांदनी चंद्रमुखी है। ये फिल्म है, आप ये फिल्म देखने जाइए। तो मैं प्रेशर कहेगा अपना तो प्रेशर होता ही है, अब अच्छी फिल्म बनाई कि नहीं बनाई वो मुझे नहीं पता, मैं इतना बता सकता हूँ परफॉर्मेंसेज बहुत अच्छे हैं, कमाल के परफॉर्मेंसेज हैं, कैमरा वर्क बहुत अच्छा है, म्यूजिक बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। अब मैंने फिल्म अच्छी बनाई है, वो कोशिश बहुत ज़्यादा की है और बहुत मेहनत की है। बाकी मेरा एक असिस्टेंट बैठा है, एक ज़माने में होता था, अब तो नहीं है, सॉरी माफ़ करना, प्रोड्यूसर होते होते बच गया, वो बताएगा वो उसका नाम निखिल अडवाणी है, वो एक ज़माने में मेरा असिस्टेंट होता था, अब तो वो बताएगा आपको। बताओ कुछ कुछ बताओ, खड़े हो जाओ। अरे यार, मतलब मैं बिल्कुल सहमत हूँ जो आदिति कह रही थी कि सुधीर का जो एक एक प्रोसेस है कि हर सीन को, हर मोमेंट को, हर इमोशन को किस तरह से उल्टा करे। इसलिए जब मैंने पहली बार सुना दास देव, आई सेड दिस इज क्लासिक सुधीर मिश्रा। मतलब उसने जो एक कहानी को लिया है, आई कैन जस्ट इमेजिन कि मतलब उसके सारे जो, और हम भी एक ज़माने में होते थे और अभी भी हैं, सारे चेले शाप सब बैठे हैं एंड दे ऑल कम, सब आए हैं एक स्टोरी के साथ, और फिर सुधीर स्लोली से एक काम करते हैं, इसको एकदम उल्टा करते हैं, यू नो। सो आई एम सरप्राइज कि देवदास इज़ नॉट, देव इज नॉट एक्चुअली अ वुमन। You've given him an idea. He's already thinking. They have two. and so, मतलब कहीं पे वो शायद रुक गए, commercial बन गए अभी. Honestly, we are all like this and we try. देखिए कहानियाँ बन चुकी हैं, हम कुछ कोशिश करते रहते हैं कि भाई कुछ experience नया क्या है, original क्या है. भट्ट साहब कहते कुछ भी नहीं है, महेश भट्ट साहब कहते कुछ भी original नहीं है। ओरिजिनल सिर्फ आपका नज़रिया है, एक आपका देखने का तरीका है, जो आप एक फॉर्म कंटेंट फॉर्म ऐसा करते रहते हैं फिल्म इंस्टीट्यूट क्लासेस में, वो सब बकवास है। वो नज़रिया ही, जो अंदाजे बयां ही बयां है। तो जो जिस तरह से मैं सुनाता हूँ वही तो कहानी है ना, क्योंकि सब्जेक्ट मैटर तो कोई भी ले सकता है उसका, तो मैं अच्छा हूँ बुरा हूँ नहीं मालूम, लेकिन बया मेरा अंदाज जो है वो एक अलग है। बाकी किसी का हो अलग, विक्टर का बहुत है, विक्टर बैठा है यहाँ पे, जब शुरू में हमारे साथ काम कर रहा था थोड़ा बहुत, तो सबसे ज़्यादा टेढ़ा ये था, सबसे टेढ़ा हम में से, मुझे भी समझ में नहीं आते थे इसके जोक्स कभी कभी, तो मैं सोचता था इस लड़के का क्या होगा इस इंडस्ट्री में। तो अब ये हिंदुस्तान की सबसे बड़ी फिल्म बना रहा है, थग्स ऑफ हिंदुस्तान। तो ये एक नजरिया है और ये कमाल है आज का, देखिए ये कमाल है। तो पता नहीं अब कुछ इसने हमसे सीखा, कुछ हम इनसे सीखेंगे, कुछ निखिल से मैं सीख रहा हूं, केतन साहब मेरे गुरु हैं बैठे हैं जैसे डायरेक्टर। विजुअल जो एक अंदाज था कि केतन मेहता का जो विजुअल टेक्निक था, अगर मिर्च मसाला आप देखें तो कहानी तो कोई भी सुना सकता था ना, कहानी तो कोई भी सुना था, वो जो सुनाने का अंदाज था, जो शॉट था, जो कैमरा बोलता था, वही तो वो थोड़ा सा मिसिंग हो रहा है आजकल। विक्टर आप बताएंगे थोड़ा सा क्या अंदाज, हाँ हाँ
सर कहाँ ला के खड़ा कर दिया. नहीं बट एज अ फिल्म मेकर मुझे लगता है जितने सारे इससे बड़ा टेस्टिमनी कुछ हो नहीं सकता कि 25 डायरेक्टर एक ट्रेलर लॉन्च के लिए आए और इससे बड़ा ऑल्सो परहैप्स इट काइंड ऑफ प्रूव्स दैट एज फार एज डायरेक्टर्स गो देयर इज नो we don't compete amongst each other. That's true. That's the one thing to celebrate, you know, because his success sort of affects me and encourages me. And yesterday Anurag used to work with me. Today Anurag I work with. He's my inspiration. Yesterday Mudassar was. Tomorrow Mudassar might become my inspiration. Nikhil is always been my inspiration since I started. And Ketan has been my guru. So that's and I don't know where Saeed is gone. Rahul Saab is here. You know, I mean, I worked with him on a script. Many people don't know, but we grew up on, you know, when we were assistants, we used to see Arjun and Dakath. And so over to you, Victor. But that's exactly how I think. Agar personally baat ho rahi hai, jaise sawal main bhi sun raha hu, Devdas. Ab usme kitna Devdas hai aur kitna Sudhir ka Das Dev hai, wo to khair 23 tarikh ko pata chali jayega. Sawal ye hai ki aap kya dekhna chahte hain? Aur उसको हम कोई भी टेक्स्ट वो शरद बाबू का हो या कोई और किताब हो इट ईच टाइम इट इज मेड इन टू अ फिल्म इट हैज़ टू बी री इंटरप्रेटेड एंड आई थिंक आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी इट थ्रू द प्रिज्म ऑफ सुधीर एंड विदाउट बीइंग रेवरेंशियल आई डोंट थिंक एनी ऑफ अस एंड अप बीइंग रेवरेंशियल विद ईच अदर वो हम एक दूसरे को उतना ही उतना मजाक उतनी ही गाली देते हैं जितना जितना शायद बाकी लोग बट आई थिंक What we are probably talking about is जो आप बोल रहे हैं अंदाजे भैया इज द वे यू लुक एट इट इज द वे हम लोग ने राहुल सर की पिक्चरें देखी केतन ऑफकोर्स वॉज अ जेन्युइन इंस्पिरेशन एंड सर टाइम मिल गया कहने का यहाँ पर कह रहे हो बट या दैट्स दैट इज वॉट मेक्स इट रिचर अनफॉर्चुनेटली वी आर लूजिंग द वी आर प्रॉब्ली लूजिंग टाइम हियर बट इन फिल्म वी आर लूजिंग लूजिंग अ काइंड ऑफ How should I put it? Multifariousness. सारी पिक्चरें हम लोग हर आदमी ये चाहता है कि हर आदमी ट्रेड एनालिस्ट हो गया है हर आदमी ये चाहता है कि ये पिक्चर इतना करे उतना करे अ फिल्म शुड बी अ फिल्म एंड द कॉमर्स ऑफ इट इज द बाय प्रोडक्ट इट्स नॉट द रीजन टू मेक अ फिल्म सो विद दैट मोस्ट हम्बली थैंक यू मिस्टर मिश्रा मिस्टर मिश्रा the kind of filmmaker you are in the thought process, like for instance this one, like Ulta take, would you like to make a film or take a modern take on any other character or any other, but then maybe you fear that, you know, it could have an adverse effect in the I've often thought my elder brother Pritesh Nandi once told me to make a film on Saab Bibi aur Ghulam, but I got too scared because I admire Gurudhar too much. And I didn't want to touch that. So I mean, I've thought about Saab Bibi aur Ghulam, the book, because there's a lot more in the book. I follow Bengali. I don't read it, and I've got people to read it to me. I can understand it, and there's a lot in the book that's not in the film. But then you know, I would like to leave that classic alone. So I didn't. But I don't know. But this, you know, films. If you think of something, you know, which it's not. I don't think of. Kya subah uthke acha kaun si film adapt kare. I don't read a book in order to make a film. I read a book to read a book. Right, and then that affects my filmmaking is separate. Hello, so ab kabi kabi ya wo book film mein tabdil ho jaye to bahut achhi baat hai. Uski rights bhi to milni chahiye. Sudhir earlier here. Sudhir, earlier the release date of this film was 9th. Abhi 23rd March ho rahi hai, any special reason? Yaar, main aapko bataun, thodi si galti meri hai. Manta hu, haan. Ab yaar, wo film bani, phir mujhe kuch change karne ka man kiya. Wo maine kar di, phir shoot thoda sa dobara ki. Phir mujhe background theek nahi laga. Hum marketing ke liye ready. Matlab yaar, this, ab hum keh rahe, love in the time of bullshit. So when we say this, then we should stop the bullshit. सच बोले ना यार सच ये कि हम मार्केटिंग में रेडी नहीं थे थोड़े से थोड़ा बैकग्राउंड नहीं रेडी था थोड़ा इंप्रूव करना चाहते थे थोड़ा पांच फिल्में आ रही थी वहां पे क्लैश है ना क्लैश
Which film you fear? Why should I affect the business of Nikhil's film, right, or anybody's film, or Rahul Ji's film? Why should we, if we can adjust? And I think the industry needs to, and people like Rahul Ravel and also take charge that people, you know, should not release films like this. There should be a yearly calendar and we should all come, you know, like in the South. You know, नहीं तो कोई भी कभी भी अनाउंस फिर आगे चली जाती फिल्म तो फिर पीछे चली जाती फिल्म तो हम क्या करें आप ये सवाल कहीं और पूछें थोड़ा रिचा इन द वन ऑफ द सीन आई सॉ यू सेड कि ज्यादा मत बोलो मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ प्यार समथिंग आई एम फॉरगेटिंग दैट लास्ट इन द प्रोमो व्हाट एग्जैक्टली वाज गोइंग ऑन इन योर माइंड ये वो जैसे कि देवदास में है कहानी कुछ होता है और पारो कुछ सोचती है तो ये एज यूजुअल हमारे देव साहब उन्हें तंग करने आते हैं तो वो बोलते कि मैं आई लव यू बट इससे ज़्यादा और कुछ मत बोलो जो है वो भी ख़त्म हो जाएगा दैट्स व्हाट शी सेज दैट्स द डायलॉग हम ट्रेलर देख के रिवाइज कर लेंगे सुधीर जी मेरा प्रश्न आपसे ये है कि किसी भी फिल्म को उसकी कहानी के अनुसार जाना आसान होता है लेकिन जब आप इसको उल्टा करते हैं तो उसमें बहुत सारी कठिनाइयाँ आती हैं तो आपने इसको करने में किस तरीके की इस तरीके की कठिनाइयाँ पाई या किस तरीके से हुआ कोई भी नहीं कठिनाई बहुत मज़ा है सीरियसली बट वाई डू वी मेक फिल्म बिकॉज वी एंजॉय इट एक तो क्या स्क्रिप्टिंग का जो वक्त है ना उसमें कोई प्रेशर नहीं होता आप सोच रहे हो अकेले कभी कुछ को राइटर के साथ कुछ नया इजाद होता है कुछ ख्याल आता है जो समझ में नहीं आता कैसे आया मुझे ख्याल एज यू स्क्रिप्ट यू डिस्कवर थिंग्स अबाउट योर सेल्फ विच यू डिडंट नो सो समटाइम्स इज फ्राइटनिंग ऑल्सो वॉट यू डिस्कवर अबाउट योर सेल्फ बट सो इट्स ग्रेट फन एंड आई मीन दैट हम लोग फिल्में ऐसी बनाते हैं और मैं तो ऐसी फिल्म बनाता हूँ अगर यही फिल्म एक साल बाद बनाता तो कोई और बनाता तो मुझसे तो होता नहीं वही वही करते तो अगर एक महीने बाद शूटिंग करूँगा वही सीन तो कुछ और करूँगा तो आप वो नहीं होते हमेशा आप बदल गए होते हो ना तो बहुत मज़ा आया मुझे कठिनाई कुछ नहीं हुई बहुत मज़ा आया स्क्रिप्टिंग में आई लाइक टू एक्नॉलेज यू नो माई देखिए प्रोड्यूसर होता है ना वो बहुत बदनाम आदमी होता है और डायरेक्टर और आर्टिस्ट जो है हमेशा कुछ बोलते रहते हैं कुछ बट एक प्रोड्यूसर जो है वो बड़ा ग्रेसफुल इंसान भी होता है अगर अच्छा प्रोड्यूसर हो तो क्योंकि ही इज पुटिंग मनी इन योर पैशन राइट सो आई मीन इफ यू सी खोया खोया चांद आई डिपिक्टेड अ प्रोड्यूसर सौरभ प्लेड हिम But he's not exactly like that, but here is Sanjeev Kumar. He produced the film and thank you so much. And there is Gaurav who's brought it to the screen, Gaurav Sharma, Storm Films. There is Goldie Films and there is Saurabh Sharma and the entire team of Saptarishi. And there is, also our executive producer Anil Patil. There is Shalini Pandey. There is everybody here. Thank you so much. And my entire team of assistants. You know whom people will forget, right? Because without them, cinema is not possible, right? So there's Sabrina here somewhere. Sabrina is outside. So there's Sabrina, and all my other assistants, Manoj Sharma, and all the others, even Saurabh Tyagi, all of them. Thank you so much. And without those, this assistant director is the most maligned. Nobody is thankful to him. He doesn't get paid. The cameraman shouts at him. The sound recorder shouts at him. They have the worst job in the world. They work 24 hours and get paid shit all. So for the assistant directors, a special shout out. You know, I say that because I started out as Vinod Chopra's assistant, who is not here. My first film was Sajai Maut. We love Sudhir sir, but he's a big bully also. Yeah. He really bullies us. I'm so sorry. I apologize. I apologize to everybody, but I'm really. We'll do the photo op now. I also request our associate producer to come. इस फिल्म में एक गाना है.
कुछ शहर दे लोग भी जालिम संग कुछ शानू मरंदा सौक विसी सो दैट इज द प्रोड्यूसर एंड विद दिस काइंड ऑफ कॉम्बिनेशन यू डोंट नीड एनीथिंग बेटर टू स्टार्ट योर कैरियर एज ए प्रोड्यूसर एंड आई एम प्राउड ऑफ द टीम आई एम प्राउड ऑफ द फिल्म कम कम फॉर द फोटो Thank you everyone. Thank you all the guests for coming out today, taking out your special time, and wish you all a very happy Valentine's Day.